वालेकुम। ईरान का एक बादशाह सर्दियों की शाम जब अपने महल में दाखिल हो रहा था तो एक बूढ़े दरबान को देखा जो महल के सदर दरवाज़े पर पुरानी और बारीक वर्दी में पहरा दे रहा था बादशाह ने उसके करीब अपनी सवारी को रुकवाया और उस उसफ़ दरबान से पूछने लगा सर्दी नहीं लग रही दरबान ने जवाब दिया बहुत लगती है हुजूर, मगर क्या करूं? गर्म वर्दी है नहीं मेरे पास इसलिए बर्दाश्त करना पड़ता है मैं अभी महल के अंदर जाकर अपना ही कोई गर्म जोड़ा भेजता हूं तुम्हें दरबान ने खुश होकर बादशाह को फर्शी सलाम कहे और बहुत तशक् का इज़हार किया लेकिन बादशाह जैसे ही गर्म महल में दाखिल हुआ दरबान के साथ किया हुआ वादा भूल गया सुबह दरवाज़े पर उस बूढ़े दरबान की अकड़ी हुई लाश मिली और करीब ही मट्टी पर उसकी यख बस्ता उंगलियों से लिखी गई ये तहरीर भी बादशाह सलामत मैं कई सालों से सर्दियों में इस नाजुक वर्दी में दरबानी करता रहा मगर कल रात आपके गर्म लिबास के वादे ने मेरी जान ही निकाल दी सहारे इंसान को खोखला कर देते हैं इसी तरह उम्मीदें कमज़ोर कर देती हैं अपनी ताकत के बलबूते पर जीना शुरू कीजिए खुदारा सहारों की बेसाखियाँ फेंक कर अपनी ताकत आजमाएं और अल्लाह पर यकीन रख कर कोशिश करते रहें वो कभी ना उम्मीद और नाकाम नहीं छोड़ेगा والسلام